Now the whole session is going to be recorded and you will come to know, I think the things are visible. And in today's class, I will tell you about what? I will tell you classification of history of English literature. Though I am not visible, but you are getting my voice. And something I have written on whiteboard. And you will come to know ki why classification of history of English literature, why these things are significant in from the perspective of examination, means regarding TGT, PGT, why these points are significant. Remember that ki when I talk about history of English literature, then why do you find such a classification? Number one point ki to understand the literature in easy way, the whole literature in easy way, we just divide it in small periods. Hum isko chote chote period mein baantte hain. Isse hume hota kya ki aasani hoti hai cheezon ko samajhna. To ek to apni suvidha ke anusar in cheezon ko jo hai hum kya karte hain ki we divide it in small period, aur wo jo small period hota hai wo apne pehle wale period se kuch na kuch, you will find that there is a difference between one age and when you compare one age to another age, you will find some differences, some new movements, some new literary trends, you will come to know ki hum usko paate hain. Shayad yahi reason hai ki ek pura uska jo history hota hai usko behtar dhang se samajhne ke liye hame usko chote chote ages mein baantna zaruri hai. Aur usko kyon chote ages mein ya chote period mein hum baantte hain, ek to apni suvidha ke liye hame aasani se cheez samajh mein aa jayega, dusra isliye ki there is a difference between one age and another age. If there is a Anglo-Saxon period, so the characteristics of literature which you find in Anglo-Saxon period, it is not essential that same thing you will find in the Middle Ages. So in today's class, I have just written on whiteboard how you can understand these things. When I talk about classification of history of English literature, then remember that there is a period, Anglo-Saxon period. One thing I would like to tell you ki this is the first period and you don't find the emergence or the blooming of English literature as you find in the Middle Age, as you find in the age of Renaissance. But to some extent, that period is important. So why that period is important and what the contribution do you find by literary figures, by literary persons, who were the literary figures, who were the literary persons, what they did, why that age is significant, why that age is important, we will go. Hum in sari cheezon ko, in sare topic ko hum cover karenge. मेरा केवल आपसे इतना कहने का मकसद है कि इन द इवनिंग आई हैव स्टार्टेड हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर एंड सम इवन आई गॉट मींस एडवाइस फ्रॉम द साइड ऑफ सोनाली मैडम. शी सेड कि आई हैव टू टेल ईच एंड एवरी पॉइंट बिकॉज व्हेन शी प्रिपेयर्स एनी मटेरियल और एनी थिंग, तो ऑल द पॉइंट शुड बी अल्टीमेटली इट विल बी हेल्पफुल टू अंडरस्टैंड कि विच इज द फर्स्ट स्टेज एंड उसमें क्या हुआ, फिर कैसे कैसे क्या था, एक पूरा इंडेक्स होना चाहिए उसको समझने के लिए. तो फर्स्ट आई वुड लाइक टू टेल टू ऑल ऑफ यू कि व्हेन आई टॉक अबाउट हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, देन रिमेंबर दैट कि द फर्स्ट पीरियड इज व्हाट, द फर्स्ट पीरियड इज एंग्लो सैक्सन पीरियड. एंग्लो सैक्सन पीरियड, ऑलवेज रिमेंबर दैट कि टाइटल, फाइंड द टाइटल, द इंपॉर्टेंट थिंग इज व्हाट, व्हेन एवर यू फाइंड द टाइटल, the important thing is one thing, and what is that thing? The important thing is ki you have to go with the title, why that title is significant. So I just want to tell you ki whenever we talk about Anglo-Saxon period, then why Anglo-Saxon period, what is the importance of this period, why we gave this title, why ultimately Anglo and Saxon, why not other name? इसका नाम एंग्लो सैक्सन क्यों पड़ा, क्यों नहीं हम दूसरा नाम रखे, अगर एंग्लो सैक्सन इसका नाम है तो इसके पीछे रीजन क्या है, इसके पीछे का हिस्ट्री क्या है, इसके पीछे का मतलब इसका बैकग्राउंड क्या है, क्यों नाम एंग्लो सैक्सन रखा गया. किसी भी एज को समझने के लिए सबसे पहले उसके टाइटल को समझना जरूरी है. तो फर्स्ट आई वुड लाइक टू टेल यू कि दिस एंग्लो सैक्सन, दीज वर द two tribes, these were the two tribes, remember that ki these were the two tribes, Anglo and Saxon, these were the two tribes
वे दोनों जो है ट्राइब्स थी, और उन्हीं दोनों ट्राइब्स ने एक तरह से, अगर मैं कहूं कि उन्होंने एक नींव रखी, और उनका जो जमाना था, जो उनका पीरियड था, इट कवर्स द पीरियड फ्रॉम 450 टू 1066, 450 ईस्वी से लेकर के 1066 ईस्वी तक का यह जो पीरियड था, यह पीरियड एंग्लो और सैक्सन नाम की दो ट्राइब्स के द्वारा ही पूरा कवर किया गया, उन्हीं का कंट्रीब्यूशन रहा, उन्हीं के जमाने में इंग्लिश लिटरेचर में कुछ काम हुए। अब इसमें क्या चीजें आई हुई हैं, कैसे हुआ है, किन चीजों पर हमें बात करनी है, मैं आपको इसको लेटर ऑन आई विल डिस्कस विद यू जब मैं एक एक टॉपिक को लेके चलूंगा। पहली आज की क्लास में मेरा केवल एक ही पॉइंट है बताने का कि आखिर आपको इस क्लासिफिकेशन को आप कैसे समझ सकते हैं, हाउ यू कैन अंडरस्टैंड। सो वेन एवर यू गो विद द पॉइंट, ऑलवेज रिमेम्बर दैट द फर्स्ट पीरियड वॉज एंग्लो सैक्सन पीरियड एंड इट कवर्स द पीरियड फ्रॉम 450 टू 1066। दिस 1066 इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड व्हाई 1066 इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज 1066 इज इंपॉर्टेंट फॉर नॉर्मन वॉर। देयर वॉज द वॉर एंड द नेम ऑफ दैट वॉर इज नॉर्मन, NORMAN, नॉर्मन वॉर। सो व्हाट आई रोट, आई जस्ट रोट कि व्हाई 1066 इज इंपॉर्टेंट, 1066 इज इंपॉर्टेंट फॉर व्हाट, इट इज इंपॉर्टेंट फॉर नॉर्मन वॉर। सेकेंड थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू कि इफ यू गो विद दिस एज यू विल गेट टू सिग्निफिकेंट पॉइंट्स। नंबर वन सिग्निफिकेंट पॉइंट कि इन एंग्लो सैक्सन पीरियड यू गेट द फर्स्ट एपिक ऑफ इंग्लिश लिटरेचर दैट इज बीओल्फ। व्हाट डू यू गेट, यू गेट द फर्स्ट एपिक ऑफ इंग्लिश लिटरेचर एंड द नेम ऑफ दैट एपिक इज बीओल्फ, BEOWLF, बीओल्फ। सो व्हाट डिड आई टेल, आई जस्ट टोल्ड यू कि एंग्लो सैक्सन पीरियड इट कवर्स द पीरियड फ्रॉम 450 टू 1066। एंग्लो एंड सैक्सन दे वर द टू ट्राइब्स। सेकेंड थिंग आई टोल्ड यू कि देर इज अ डेट 1066, देन रिमेंबर दैट आई टोल्ड यू व्हाई 1066 इज सिग्निफिकेंट, 1066 इज सिग्निफिकेंट फॉर नॉर्मन वॉर। फॉर व्हाट वॉर, नॉर्मन वॉर। And in this age, you got, what did you get? You got the first epic in English literature. That is what, that is the Beowulf, BEOWULF. You got the first epic in English literature. So I want to tell you ki what you have to, what you have to take. Number one point, Beowulf is the first epic in English literature. Second point, Beowulf is an example of primary epic. And the author is unknown. Three points you have to remember regarding Beowulf. Number one, Beowulf came in Anglo-Saxon period. Beowulf is an example of primary epic. Number third, the author is unknown. So you will come to know ki this is in this age, if you are preparing for from the perspective of TGT, PGT, I just want to tell you in this age you will get only these two or three questions regarding Beowulf. And second thing I would like to tell you ki after it we find another age, and that is what, the Middle Ages. The Middle Ages, this point you have to remember. Second major age is the Middle Ages, and it covers the period from 1066 to 1450. I have written it covers the period from 1066 to 1450. So what I want to say ki when I talk about 1066 and when I say 1450, I just told you why 1066 is remarkable, why 1066 is important. 1066 is remarkable or important for Norman War. After it you will get the, you will come to know कि जो एक सेक्शन जो ट्राइब था, दिस सेक्शन ट्राइब वाज रिप्लेस्ड बाय हुम, सेक्शन ट्राइब वाज रिप्लेस्ड बाय नॉर्मन, सेक्शन ट्राइब वाज रिप्लेस्ड बाय नॉर्मन, सेक्शन जो ट्राइब था इसको रिप्लेस किया गया, या ये जो है डिफीट हो गए। और कब डिफीट होते हैं, नॉर्मन वार में
और सेक्शन की जगह कौन ले लेता है, सेक्शन की जगह नॉर्मल ले लेते हैं। तो एंग्लो तो वहां के क्या थे, दे वर द बॉर्न पीपल, वहां के एक तरह से नेटिव थे, और जो नॉर्मन थे ये बाहर से आए हुए थे, और नॉर्मन ने किसको हराया, डिफीट किया, सेक्शन को हराया। सो जब सेक्शन को उन्होंने डिफीट किया तो सेक्शन की जगह लिए, फिर एंग्लो और नॉर्मन की केमिस्ट्री होती है, और उस केमिस्ट्री में जो चीजें पनपती हैं, जो चीजें हमारे सामने आती हैं, और जो उनका डेवलपमेंट होता है, उस एज को हम क्या कहते हैं, एंग्लो नॉर्मन पीरियड। सो आई वॉन्ट टू टेल टू ऑल ऑफ यू कि मेजर एज तो क्या है, मेजर एज है द मिडिल एजेस, और यह मिडिल एजेस कब से कब तक है, 1066 से लेकर के 1450 ईस्वी तक। लेकिन इस द मिडिल एजेस को तीन हिस्सों में बांटा जाता है, और वो तीन हिस्सा कौन कौन से हैं, नंबर वन एंग्लो नॉर्मन पीरियड 1066 से 1350, नंबर टू एज ऑफ चौसर 1350 से 1400, नंबर तीन डार्क मिडिल एज 1400 से 1450। जस्ट आई वॉन्ट टू नो, आर यू गेटिंग माई वॉइस, कैन एनीवन रिस्पॉन्ड मी? अच्छा, ओके ओके, यू ऑल आर गेटिंग माई वॉइस, ठीक है। सो आई जस्ट टोल्ड यू कि द मेजर एज इज व्हाट, द मेजर एज इज द मिडिल एजेस, बट रिमेंबर दैट कि दिस मिडिल एजेस कवर्स द पीरियड फ्रॉम 1066 टू 1450, नंबर वन पॉइंट। नंबर टू पॉइंट, दिस एज इज डिवाइडेड into three parts, and what are three parts, number one Anglo Norman period, number two age of Chaucer, number third dark middle age. And this Anglo Norman period, this is highly significant. In this period you will come to know, it covers the period from 1066 to 1350. After it you find another age, that is age of Chaucer, and it covers the period from 1350 to 1400, 1350 isbi se lekar 1400 isbi tak ka. And the next age is dark middle age from 1400 to 1450. But here I would like to discuss with you two or three important points. In Anglo-Norman period, you will find the political humdrum. मतलब जो Anglo-Norman period था, इसमें राजनीतिक उठापटक बहुत थी. इस समय there were the two institutions, political institutions और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन। जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन था उसका सेंटर चर्च था, जो रिलीजियस जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन था उसका सेंटर कोर्ट था, मींस किंग्स, क्वींस, मिनिस्टर्स, लैंडलॉर्ड्स, एंड जो भी मींस दोज हु वर लिविंग इन द कोर्ट ऑफ द किंग, वो लोग पूरा गवर्न करते थे, वहां से पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन चलता था कोर्ट से। इसी एज में आप देखेंगे कि जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन था, जो बिशप उसके जो हेड होते थे या और भी जो उस चर्च मैन होते थे, उन्होंने भी अपनी ताकत को बढ़ाया, और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन इतना ज्यादा आगे फ्लरिश करता है कि वह पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन पर भारी पड़ता है, और एक समय ऐसा आता है कि किंग बिकेम पपेट इन द हैंड ऑफ बिशप। एक समय ऐसा देखने को मिलता है कि राजा बिशप के हाथ की कठपुतली बन जाते हैं। And you can just take the example of whom, you can just take the example of John Wycliffe. Even John Wycliffe translated the Bible from Latin into English. He was burnt, yeah, he was set into fire, and the date is 1382. 1382 isbi mein John Wycliffe ke saath kya hota hai, ye sab main detail mein discuss aapse karunga, lekin main thoda thoda highlight kar de raha hoon ki ye jo age hai Anglo-Norman kyon kaha gaya, इस एज की क्या खासियत है। इस एज में दो इंस्टीट्यूशन, एक पॉलिटिकल और एक रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, लेकिन रिलीजियस इंस्टीट्यूशन पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन पर बहुत भारी पड़ता है, बहुत ही ज्यादा, और जो राजा होता है ऐसा लगता है वह सेकेंडरी बन गया, और जो बिशप थे वे प्राइमरी रोल वहां पे वो कर रहे थे, और उनका इंटरफेयर हर जगह देखा जा सकता है। अब सवाल ये उठता है कि इस एज से क्या क्वेश्चन जो है बनता है TGT, PGT में, why the age is important, because in morning session I just delivered only a motivational lecture, and I told you ki when you are going to study history of English literature, you don't need to study in a detailed way, especially because we have 5 or 6 months, so within 6 months we have to go, first we have to take those points which are highly significant from the perspective of TGT, PGT. After taking those points, if you have time, then you can just go with some other things, some other points, some other, if you have extra time. So what I want to tell you,
You will come to know ki here is what, here Anglo-Norman period, and this Anglo-Norman period में चार पॉइंट आपको ध्यान में रखना है जो टीजीटी पीजीटी के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से रिमार्केबल है. नंबर वन, यहाँ पे ड्रामा आता है, ड्रामा के टाइप्स होते हैं, ड्रामा जो आता है वो भी जो है उसका कोई लिटरेरी शेप नहीं होता है या लिटरेरी फॉर्म नहीं होता है, जैसा कि हम शेक्सपियर में पाते हैं, जैसा कि हम क्या कहते हैं कि बात के जो ड्रामेटिशियन क्रिस्टोफर मार्लो या यूनिवर्सिटी विट्स के लोगों ने जो लिखा. लेकिन यहाँ पे ड्रामा की, इंग्लिश ड्रामा की बीज पड़ी हुई है और उस बीज को जिन लोगों ने डाला वो चर्च मैन थे. चर्च ही पूरा चीजों को गवर्न करता था, पूरा उसका मैनेजमेंट उसी के हाथ में था. एंड यू विल कम टू नो कि ऑन टू ओकेजन, दो अवसर पर, एक ओकेजन जो होता था क्रिसमस का होता था और दूसरा ओकेजन गुड फ्राइडे होता था. इन्हीं दो अवसरों पर ड्रामा जो है क्या किया जाता था, एक तरह से जीसस क्रिस्ट की लाइफ को एक रोल मॉडल बना करके चर्च के जो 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 चर्च में जो लोग सर्विस देते थे वो इन्हीं दो अवसरों पर जीसस क्रिस्ट की लाइफ को लेकर के चीजों को परफॉर्म करते थे. सो व्हाट आई वांट टू टेल यू कि इस एज में जो ड्रामा आता है चार तरह की बातें होती है. एक तो मिरेकल प्ले, यू कैन नोट डाउन मिरेकल प्ले, इवन आई विल गो इन अ वेरी डिटेल्ड वे जब मैं उसको लूंगा, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बता दूं कि व्हाई द एज इज सिग्निफिकेंट या इन व्हाट वे यू हैव टू स्टडी. नंबर वन मिरेकल प्ले, नंबर टू मिस्ट्री प्ले, नंबर थर्ड मोरालिटी प्ले एंड नंबर फोर्थ इंटरल्यूड. If you can note down, I will go in a very detailed way, but in today's class, I will only tell you classification of history of English literature, कि वो कैसे उसका classification होता है. This age is significant from the perspective of what? This age is significant from the perspective of the origin of drama. Origin of drama में जब भी बात की जाएगी तो Anglo-Norman period के miracle play, mystery play, morality play, interlude, या ओवरऑल कहके हम कहते हैं मिडिल एजेस में ये सारी बातें आती हैं. कुछ इसका स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर एक शब्द में कहना होगा तो हम क्या कहेंगे, द मिडिल एजेस में चीज देखने को मिलता है. आफ्टर इट आई वांट टू टेल यू वी कम इन द एज ऑफ चौसर. चौसर भी किसका हिस्सा है, द मिडिल एजेस के ही हिस्सा है. वी कम इन द एज ऑफ चौसर, इसके बाद आप देखेंगे हम एज ऑफ चौसर में आते हैं. और जो एज ऑफ चौसर है, this age of Chaucer is important, but for what, why this is important, age of Chaucer is important, you will come to know, ye jo age of Chaucer ka mamla hai, yah jo hai yahan se English poetry flourish karti hai. Abhi tak aapko ye dekhne ko mila ki humne drama par baat kiya, uske pehle epic aaya tha, Beowulf aaya hua tha wahan pe, lekin sahi maayne mein English poetry ki shuruaat agar hoti hai to wah kahan se hoti hai, एज ऑफ चौसर से होती है. और इनको क्रेडिट दिया जाता है कि फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री. आई वुड लाइक टू टेल यू कि जो शुरुआत होती है वो कहाँ से होती है, चौसर से होती है. और एक क्रेडिट दिया जाता है कि चौसर को किस चीज का क्रेडिट दिया जाता है, कि चौसर इज नोन एज फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री. और इसी जमाने में आप देखेंगे चौसर के जमाने में कि हीरोइक कपलेट को पहली बार इन्होंने यूज किया. चौसर ने हीरोइक कपलेट को कहाँ पे अपनी किताब लीजेंड ऑफ गुड वुमेन में यूज किया है. चौसर को फादर ऑफ स्टोरी टेलिंग कहा जाता है, या ही वाज द फर्स्ट स्टोरी टेलर. कहानी बताना जैसा कैरेक्टर उन्होंने कैंटरबरी टेल्स में प्रेजेंट किया है, जो नैरेटिव स्टाइल है उसमें जैसा इंडिविजुअल और टाइप कैरेक्टर है, साथ ही साथ जो उन्होंने आयरनी का यूज किया, सटायर का यूज किया, और मिडिल एज की जो लाइफ थी, जिस हिसाब से मिडिल एज की लाइफ को उन्होंने रिफ्लेक्ट किया है, दैट्स ऑसम. नो देयर इज नो वर्ड टू एप्रिशिएट द ब्यूटी ऑफ दैट मींस दैट वर्क मींस दैट इज कैंटरबरी टेल्स. सो चौसर का जो समय था वह कई मायने में इम्पोर्टेंट है. एक तो इम्पोर्टेंट ये है कि इस समय फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री आते हैं, और फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री जो चौसर है उन्होंने काफी काम किया, हीरोइक कपलेट का यूज किया, चौसरियन स्टैंजा जो सेवन लाइन स्टैंजा था उसका ईजाद उन्होंने किया, आयरनी का यूज, सटायर का यूज, स्टोरी टेलिंग मेथड का चीज, इंडिविजुअल टाइप और टाइप कैरेक्टर्स का बातें, और जो मिडिल एज का पूरा लाइफ था
उस मिडिल एज की लाइफ को यू कैन जस्ट गेट इन कैंटरबरी टेल्स में कि कैसे वे नाइट की बात करते हैं, स्क्वायर की बात करते हैं, और इसके अलावा मॉन्क की बात करते हैं, पैरिस की बात करते हैं, पीजेंट की बात करते हैं, ऑक्सफोर्ड क्लर्क की बात करते हैं, और जो मिडिल एज था उस समय रिलीजन कितना इंपॉर्टेंट रोल अदा करता था, हम इस सब चीजों को देख सकते हैं इन द वर्क्स ऑफ चौसर, स्पेशली कैंटरबरी टेल्स, पोलॉक की कैंटरबरी टेल्स. So I am not telling you in a very detailed way. My objective is कि I have to write the particular age और आपके mind में ये बताना है कि यहाँ पे आपको क्या मैं बताऊंगा in coming days. उसके बाद जो आपका age आता है वह dark middle age होता है. लेकिन मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो इसका title है dark middle age, यह dark middle age आपका the middle age का ही हिस्सा है. लेकिन इसमें जो है 1400 से 1450 ईस्वी तक में आप देखेंगे कि कोई बड़ा काम नहीं हुआ था. यू विल फाइंड दैट कि कोई ऐसा नहीं था कि कोई बहुत बड़ा काम हुआ हो इस एज में. सो व्हाट आई वांट टू से, व्हाट आई वांट टू टेल यू कि डार्क मिडिल एज को डार्क मिडिल एज इसलिए कहा गया कि वी डोंट फाइंड कि द लैंड ऑफ इंग्लिश लिटरेचर वाज कल्टीवेटेड और इट वाज अल्टीमेटली वी डोंट फाइंड एनी वर्क एट एनी वेल नोन वर्क, एनी बिग वर्क इन दैट एरा. तो इंग्लिश लिटरेचर का जो यह लैंड था वह अनफर्टाइल था, देर इज नो प्रोडक्टिविटी, देर इज इनफर्टिलिटी, बहुत ज्यादा उधर काम नहीं हुआ. तो शायद यही रीजन है कि इसका जो नाम रखा गया वो क्या नाम रखा गया, डार्क मिडिल एज. तो अभी तक की क्लास में मैंने आपको बताया कि एंग्लो सैक्सन पीरियड, उसके बाद मैंने आपका लिया द मिडिल एजेस, और मिडिल एजेस में मैंने आपको बताया कि इस मिडिल एजेस को तीन हिस्सों में बांटा जाता है, एंग्लो नॉर्मन पीरियड, एज ऑफ चौसर और डार्क मिडिल एज. उसके बाद आपको दिखाई पड़ा होगा मैंने नंबरिंग किया है और ये नंबर है थर्ड. ये जो थर्ड नंबर है, दिस थर्ड नंबर इज वेरी इंपॉर्टेंट या वेरी सिग्निफिकेंट, और इसका नाम मैंने दिया है द रिनेशा. मैंने नहीं दिया, मतलब ऐसा नहीं कि मैंने दिया है, जो आप बुक पाएंगे उसमें आप देखेंगे कि द रिनेशा, जिसको हिंदी में कहा जाता है पुनर्जागरण. तो आप देखेंगे कि जो पुनर्जागरण है इसका जो टाइम लिखा गया है वो क्या लिखा गया है, 1450 से 1660, फ्रॉम 1450 टू 1660, 1450 ईस्वी से लेकर 1660 ईस्वी तक का जो पीरियड है उसका नाम क्या रखा गया है, दैट इज द रिनेशा. सो व्हाट आई वांट टू टेल यू कि शुरू में कुछ आपको बड़े एजेस नजर आएंगे, और उन बड़े एजेस को हमें समझने की जरूरत है. ये जो बड़ा एज है द रिनेशा, ये 1450 से 1660 में है, लेकिन इसको आपको छोटे छोटे एजेस में बांटना है. जब आप इसको सबसे पहले जो छोटे एजेस में इसको बांटेंगे तो सबसे पहला जो छोटा एज बांटा जाएगा उसका नाम है एज ऑफ रिवाइवल, REVIVAL. दिस एज ऑफ रिवाइवल इट कवर्स द पीरियड फ्रॉम 1450 टू 1550. 1450 ईस्वी से लेकर 1550 ईस्वी तक का जो पीरियड होगा उसको आप जो नाम दे सकते हैं एज ऑफ रिवाइवल, और यह जो एज ऑफ रिवाइवल है यह द रिनेशा का ही हिस्सा है. नंबर वन पॉइंट, जब आप एज ऑफ रिवाइवल पे बात करते हैं तो मैंने क्लास में आपने पढ़ा होगा कोलंबस का कंट्रीब्यूशन, वास्को डिगामा का कंट्रीब्यूशन, और कॉपरनिकस और टेलीमेकस की बात होती है, गैलीलियो की बात होती है, विलियम कैक्सटन की बात होती है. तो इन सब लोगों ने जो काम किया था उसका जो जमाना था, जो चीजें की, ये 1450 से लेकर 1550 ईस्वी तक आता है. जैसे ही आप 1550 की बात करते हैं, जिसका मतलब कि जो रिनेशा है वह कहाँ पे पहुंच चुका है, वह इंग्लैंड में आ चुका है. रिनेशा केम इन इंग्लैंड. जस्ट आई वांट टू, आर यू गेटिंग माय वॉइस, कैन यू आपको बताया कोलंबस का नाम, वास्को डिगामा का नाम, कॉपरनिकस का नाम. इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ यू विल फाइंड रिवाइवल, इन द फील्ड ऑफ एस्ट्रोनॉमी, इन द फील्ड ऑफ साइंस, इन द फील्ड ऑफ जियोग्राफी, इन द फील्ड ऑफ हिस्ट्री. मतलब नॉट अ सिंगल फील्ड ऑफ लाइफ वॉज अनटच्ड इन दिस एरा. इस एज में कोई भी जीवन का ऐसा कोई भी क्षेत्र नहीं था जो अनटच्ड रहा हो. लेकिन जब आप यहाँ पर आते हैं एलिजाबेथन एज,
Then remember that कि यहाँ से सही मायने में रिनेसा शुरू होता है कहाँ पे इंग्लैंड में. रिनेसा जो था सबसे पहले इटली में आता है. इसका मतलब ये 1450 से 1550 की जो आप बात करेंगे ये आप किसकी बात करेंगे, इटली की बात करेंगे, फ्रांस की बात करेंगे. लेकिन जब आप 1550 के बाद की बात करते हैं तब आप किसकी बात करें, इंग्लैंड में. क्योंकि 14वीं शताब्दी में रिनेसा इंग्लैंड में आता है, 15वीं शताब्दी में रिनेसा फ्रांस में आता है, और 14वीं शताब्दी में इटली में आता है. सॉरी आई वुड लाइक टू चेंज व्हाट द स्टेटमेंट आई गिव. 14वीं शताब्दी में इटली में आता है, 15वीं शताब्दी में फ्रांस में आता है, और 16वीं शताब्दी में कहां पे आता है, इंग्लैंड में आता है. ये जो पीरियड है या 16वीं शताब्दी की बात चल रही है, इसका मतलब कि जब आप रिनेसा को आप डिवाइड करेंगे तो पहले 100 साल का पीरियड जबकि उसका फ्लारिशिंग होता है, बहुत सारी चीजें सुधर रही हैं, बहुत सारी नई चीजें आती हैं, तो उसको 100 साल का पीरियड रखा गया. लेकिन जब आप इंग्लैंड में आते हैं तो आप देखेंगे कि एक वेल नोन क्वीन है एलिजाबेथ, और उन क्वीन के लीडरशिप में शेक्सपियर का आना, फ्रांसिस बेकन का काम करना, एडमंड स्पेंसर का काम करना, सर फिलिप सिडनी का काम करना, यह जो पीरियड रहा है 1558 से लेकर 1603 ईस्वी तक रहा है. तो द रिनेसा को जब भी आप डिवाइड करेंगे तो एज ऑफ रिवाइवल में डिवाइड करना है, उसका उसके बाद कौन सा, एलिजाबेथन एज 1558 से 1603, जिसमें मैंने नाम लिया. आई वुड लाइक टू रिपीट दोज नेम्स. इन द फील्ड ऑफ ड्रामा यू फाइंड विलियम शेक्सपियर, इन द फील्ड ऑफ प्रोज यू फाइंड फ्रांसिस बेकन, इन द फील्ड ऑफ पोएट्री एडमंड स्पेंसर, एंड अ वेल नोन क्रिटिक सोनेटियर एज वेल एज पोएट जिनका हम लोग नाम लेते हैं, सर फिलिप सिडनी. तो चार नाम मैं अक्सर इस एज से लेता हूँ कि हर आदमी को इसके बारे में जानकारी होना चाहिए. एलिजाबेथन एज के बाद जो एज आता है उसका नाम क्या था, जैकोबियन एज. आई वुड लाइक टू टेल यू एलिजाबेथन एज के बाद जो एज आता है जो रिनेसा का ही हिस्सा, उसका क्या नाम दिया गया, जैकोबियन एज. एंड यू विल कम टू नो कि दिस जैकोबियन एज पीरियड फ्रॉम 1603 टू 1625, या कब तक का पीरियड है, 1603 से लेकर के 1625 ईस्वी तक का. सो व्हाट आई वांट टू से, व्हाट आई वांट टू टेल यू कि वी हैव टू गो विद दीस एजेस, वी हैव टू गो विद दीस एजेस. आई थिंक कि समवन वांट्स टू से समथिंग, या you are not getting my voice properly. Can anyone tell me, are you getting my voice? Actually, I don't want to change the position of this particular mobile. If I change the position, then you will come to know कि जो अभी system लगा हुआ है ये break हो जाएगा. तो it's my humble request if you all are getting my voice. Yeah. आधा दिख रहा है. नहीं, आफ्टर इट यू विल कम टू नो कि अभी मैं इसको चेंज कर रहा हूँ. चेंज का मतलब कि आई कांट चेंज द पार्टिकुलर कंडीशन दैट इज. नाउ हाउ डू यू फाइंड दिस टाइम, इज इट विजिबल? अच्छा, ओके ओके. एंड नाउ आई एम गोइंग टू इरेज इट, आई एम गोइंग टू इरेज इट, एंड आफ्टर इरेजिंग आई विल राइट सम अदर पॉइंट. आई विल राइट सम अदर पॉइंट. Now just I am writing here only this portion, and you will come to know कि मैंने आपको जो अभी तक बताया था वो क्या क्या बताया था. एलिजाबेथन एज को लेके मैंने बताया, जैकोबियन एज को लेके बताया. जैकोबियन एज के बाद जो एज आता है उस पार्टिकुलर एज को हम क्या कहते हैं, कैरोलिन एज, C A R O L I N E.
parodic page. I think that you are getting it. And it covers the period from 1605 to 1649. After Caroline age, you will come to know what? You will come to know with another age, that is what? That is Commonwealth period. Commonwealth period. From 1649 to 1660. 1660 जो पीरियड है ये कॉमनवेल्थ पीरियड के नाम से जाना जाता है. तो मैंने आपको बताया था कि जो द रिनेशा है वो कहां से कहां तक शुरू हुआ था. यू विल कम टू नो कि रिनेशा एक पार्टिकुलर पॉइंट है जहां पे जाता है. उसके बाद वी गेट व्हाट कैरोलिन एज, वी गेट कॉमनवेल्थ पीरियड एंड दिस कैरोलिन एज फ्रॉम 1625 टू 1649 एंड दिस कॉमनवेल्थ पीरियड फ्रॉम 1649 टू 1660. बट यू कैन कॉल इन दोनों एज को मिला करके हम एक और नाम देते हैं. उसका क्या नाम देते हैं? एज ऑफ मिल्टन. इन दोनों को मिला करके एज ऑफ मिल्टन. इसका मतलब जब भी एज ऑफ मिल्टन की बात होगी तो 1625 से लेके 1660 तक. दो मिल्टन का काम और आगे भी था, पैराडाइज लास्ट और जो और दूसरी चीजें हैं वो बाद में भी आती हैं. बट यू विल कम टू नो कि ये पार्टिकुलर जो टाइम रहा 1625 से 1660, ये जो इसको हम एज ऑफ मिल्टन नाम देते हैं, ये उनका एक टाइम रहा था जहां उनके बहुत सारे काम हुए. क्योंकि 1660 ईस्वी के बाद आई थिंक मुझे लगता है कि समवन वांट्स टू से समथिंग बट आई एम नॉट गेटिंग द वॉइस. पूनम जी, डू यू वांट टू से समथिंग? Yeah, please tell me what do you want to say. Not getting your voice, just checking. Are you getting my voice? Hello? Hello? Yeah, just I want to complete some points. After completing, I will just discuss with you. Number one, ki Caroline age, after Caroline age, yeah, I am erasing or my isi portion par hi likhunga taki cheezo cover ho jaan. And you will come to know ki iske baad jo point aata hai, jisse hum logon ko discuss karna hai, that is neoclassical period. Neoclassical period. And this neoclassical period, it covers the period from 1660 to 1785. और इस neoclassical period को तीन हिस्सों में बांटा जाता है. पहला आपका restoration age. Restoration age from 1660 to 1700, जिसे हम एज ऑफ और एज ऑफ जॉन ड्राइडन, इसी को हम एज ऑफ जॉन ड्राइडन भी कहते हैं. एज ऑफ जॉन ड्राइडन एक पॉइंट, इसी को हम क्या कहते हैं? एज ऑफ जॉन ड्राइडन. तो यू विल कम टू नो कि नियो क्लासिकल पीरियड फ्रॉम 1660 टू 1785, इसी को हम रेस्टोरेशन एज, इसका पहला पीरियड होगा. नियो क्लासिकल तो बहुत लंबा है, 1660 से 1785 पहला पीरियड आपका रेस्टोरेशन एज है. और इसी रेस्टोरेशन एज को हम एज ऑफ जॉन ड्राइडन कहते हैं, बिकॉज जॉन ड्राइडन वाज द लीडिंग पोएट. इस समय जो जॉन ड्राइडन थे वो इसके लीडिंग पोएट थे. दूसरा चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये कब से कब तक, फ्रॉम 1660 टू 1700. इसी में जो दूसरा एज होता है उसको हम कहते हैं अगस्टन एज, ए यू जी यू एस टी ए एन, अगस्टन एज,
from 1700 to 1745, 1700 से 1745 ईस्वी तक का जो पीरियड है हम इसको ऑगस्टन एज के नाम से जानते हैं। इस एज के लीडिंग पोएट अलेक्जेंडर पोप थे, तो और करके एज ऑफ पोप, एज ऑफ पोप। After it, I want to tell you what I want to tell you कि इसको तीसरा एज जो इसका होगा उसको आप कैसे डिवाइड करेंगे या उसको हम क्या कह सकते हैं। That is the third age, और उस थर्ड एज को हमें समझना है। थर्ड एज को हम एज ऑफ सेंसिबिलिटी कहते हैं। There is another age and what is the name of that age? That is age of sensibility. उसी का हिस्सा है एज ऑफ सेंसिबिलिटी। ये जो एज ऑफ सेंसिबिलिटी है 1745 से 1785, इस एज के जो लीडिंग पोएट थे डॉक्टर सैमुअल जॉनसन थे, तो हम इसको आर एज ऑफ जॉनसन भी कहते हैं, एज ऑफ डॉक्टर सैमुअल जॉनसन, जी ओ एच एन एस ओ एन जॉनसन, एज ऑफ डॉक्टर सैमुअल जॉनसन। इसके अलावा जो है जो एक मेजर एज आएगा, जैसे मेजर एज का अभी तक हम लोगों ने डिवाइड किया था एंग्लो-सैक्सन पीरियड, द मिडिल एजेस, उसके बाद द रेनेसा, फिर उसके बाद जो है आपका न्यू क्लासिकल एज, ऐसे ही जो जो भी नंबर होगा उसके बाद का जो मेजर एज है दैट इज व्हाट, दैट इज रोमांटिक एज। एंड दिस रोमांटिक एज फ्रॉम 1798 टू 1837, फिर मैं आपसे बात करता हूं। एंड यू विल कम टू नो देयर इज अनदर एज दैट इज विक्टोरियन एज, VICTO RIAN, Victorian age. This Victorian age covers the period from 1837 to 1901. 1837 से लेकर 1901 ईस्वी तक का पीरियड विक्टोरियन एज। उसके बाद का जो पीरियड है मॉडर्न एज 1901 से लेकर 1945 तक, from 1901 to 1945। मॉडर्न एज के बाद आपका पोस्ट मॉडर्न एज 1945 से ऑनवर्ड्स, अभी तक आप कह सकते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि नहीं, पोस्ट मॉडर्न एज खत्म हो चुका है, सूडो पोस्ट मॉडर्न एज है, हाई पोस्ट मॉडर्न एज है। तो दिस इज द डिवीजन व्हाट आई टोल्ड यू फ्रॉम एंग्लो सैक्सन पीरियड से लेकर के पोस्ट मॉडर्न एज तक मैं आया। और टीएस एलियट की जो मौत होती है 1965 में हुई है, और आपको पता है कि पीजीटी में टीएस एलियट प्रिस्क्राइब है, तो आपको जो पूरा हिस्ट्री पढ़ना है वह पोस्ट मॉडर्न एज तक पढ़ना है। यू हैव टू कवर इट अप टू व्हाट, यू हैव टू कवर इट अप टू पोस्ट मॉडर्न एज। पोस्ट मॉडर्न एज तक की चीजों को आपको इसमें जाना है, या पोस्ट मॉडर्न एज तक की चीजों को आपको कवर करना है। सो इतना थोड़ा सा हमने ब्रीफ में आज आपको बताया कि क्या क्या चीजें हैं और उसकी क्या सिचुएशन है, कैसे आप उसको समझ सकते हैं, क्या चीजें आपको करनी है, क्या नहीं करनी है। सो दीज आर द पॉइंट्स, एंड आई थिंक कि आज की क्लास में बस मैं इतना ही चीजें करूंगा। कल से जब शाम के समय हम लोग बात करेंगे तो और डिटेल में चीजों को करेंगे, क्योंकि अभी बहुत सारा चीज सेट नहीं हो पाया है। और एक दूसरे रूम में था जहाँ पे लाइट की प्रॉब्लम आ रही थी, तो यहाँ पे इसको मैंने सेट किया। बट होप कि आपको थोड़ा सा कुछ बेटर लग रहा होगा, या अभी आपका फीडबैक मुझे मिलेगा कि व्हाट आई हैव टू डू। जस्ट वन मिनट, आई वांट टू क्लोज दिस रिकॉर्डिंग। या एक्चुअली आई गॉट नेक बैंड, बट I don't know how to use, so I am facing problem. Just I'm coming, taking my earphone.
Yeah, now are you getting my voice? Yeah. Okay. Now you can tell me, give your feedback ki how do you find, feedback in the sense ki क्या इस ठीक था या हमें जो पैटर्न पहले पुराना था उसी पैटर्न पे चलना चाहिए? मैडम थोड़ा सा आपकी आवाज जो है क्लियर नहीं आ रही है। पूनम मैडम, अच्छा अगर व्हाइट बोर्ड वॉल में हैंग अप हो जाए तो ज्यादा अच्छा लगेगा। या दैट्स एक्चुअली मैं हैंग अप तो हो सकता है, बट आई एम लिविंग हियर कानपुर। रेंट पर तो मकान मालिक मेरे कहेंगे आप क्या नया चीज क्या कर रहे हैं, हैंग अप करने की दिक्कत नहीं। दिस इज व्हाई आई टू दिस टाइप ऑफ व्हाइट बोर्ड, और मैं ले तो सकता हूँ, लेकिन फिर मुझे उसके लिए कोई एक पोजीशन ऐसा देखना पड़ेगा कि जहां मैं इसको हैंग अप करके चीजों को कर सकूं। या वैसे इफ आई गेट ट्राईपॉड तो ट्राईपॉड से चीजें भी आसानी से हो सकती हैं। हाँ चूंकि अभी, हाँ मैंने अभी ट्राईपॉड के लिए कहा था बट आई डिडेंट गेट इट, तो जस्ट आई वांट टू कि मैं वेट कर रहा हूँ। मैंने उनसे कहा भी था लेकिन 2-3 दिन हो गए अभी उन्होंने ला नहीं पाए हैं। सो कुल मिलाकर के मुझे लगता है कि हमें इस मेथड को यूज करना चाहिए। कारण है कि आने वाले समय में जब हम लोग शेक्सपियर पे मॉर्निंग क्लास में बात करेंगे तो बहुत सारी चीजें ऐसी रहती हैं कि जब मैं वहां पे लिखता हूँ तो बार बार चीजों को इरेज करना पड़ता था, वहां पर भी क्लियर करना। और दूसरी चीज ये है कि इसमें रहेगा तो थोड़ा सा फॉन्ट आपको बड़ा आएगा, तो आवाज के साथ साथ चीजें कि अगर जो है होगी तो मैं समझता हूँ अगर ये सक्सेसफुल हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज तो जो पुराना पैटर्न है समटाइम्स तो उसको यूज करेंगे ही। अच्छा ठीक है, ठीक। हाँ हाँ बिल्कुल, जी। या शिल्पी जी, या एज ऑफ अलेक्जेंडर पोप और ऑगस्टन एज। या मैडम, या एज ऑफ अलेक्जेंडर पोप एंड द लास्ट एज वाज एज ऑफ डॉक्टर सैमुअल जॉनसन। ऑगस्टन एज, AUGUSTAN, ऑगस्टन एज। सर वो टाइम बता दीजिए, डेट। द डेट ऑफ ऑगस्टन एज इज फ्रॉम 1700, नॉट 17, या फ्रॉम 1700 टू 1745। ठीक, ओके। या यस, मैडम जो मैंने उसके पहले बताया था, मिरेकल प्ले, मिस्ट्री प्ले, मोरलिटी प्ले और एंड इंटरल्यूड। या मिरेकल प्ले, मिस्ट्री प्ले एंड इंटरल्यूड। या मिरेकल प्ले, मिस्ट्री प्ले एंड इंटरल्यूड। हाँ मैंने सेशन रिकॉर्ड किया हुआ, मैं भेज दूंगा। कौन सी प्रॉब्लम मैडम? अच्छा व्हाइट बोर्ड नहीं शो कर रहा था, तो मुझे लगता है कि हो सकता है आपकी, हाँ नेटवर्क प्रॉब्लम रही होगी, बट आई हैव रिकॉर्डेड होल थिंग और ये बहुत छोटी सी बात, अगर आप कहेंगे तो मैं इसका पूरा हाथ से लिख करके आपको PDF भेज दूंगा, लेकिन थोड़ा सा वो समझाने में कुछ नई बातें आ जाती, नए पॉइंट। हाँ और मैं जो आपको जी,
वो पूरा रिकॉर्डेड है, कोई दिक्कत नहीं होगी. एंड जस्ट आई वांट टू नो देयर इज श्वेता जी. श्वेता जी हाउ डू यू फाइंड, कि कुछ आप कह सकते हैं इसके बारे में, वर्तिका जी, श्वेता जी? अच्छा ठीक है वर्तिका. श्वेता जी आर यू गेटिंग? ठीक है वर्तिका जी, आई गॉट योर फीडबैक. एंड राकेश जी, एक्चुअली मैंने जल्दी इसलिए स्टार्ट कर दिया मैडम कि मुझे जो है 7 बजे से फिर आज बहुत ही, मैंने दोपहर में ही मैंने डाल दिया था कि होगा, और आने वाले समय में मुझे लगता है शायद आपकी क्लास का टाइमिंग यही होगा. कारण है कि मुझे 7 बजे के बाद इतने सारे काम अभी हैं, अभी अभी भी जब आपको मैं पढ़ा रहा था तो मेरे पास 2 कॉल आ चुकी है. थोड़ा सा मेरे कॉलेज में कुछ रिक्रूटमेंट वगैरह का चल रहा है, तो उसमें बहुत ज्यादा काम है और मुझे उसको निपटा करके, एनी हाउ आई मैनेज इट, बट रिमेम्बर दैट शायद मुझे जो है अभी तुरंत का तुरंत जाना पड़े. 7 बजे का मैंने समय दिया था बट आई गॉट लेट. तो आपका क्लास का जो टाइमिंग हो, इसीलिए मैंने शाम को 6 बजे से रखा कि आने वाले समय में कल भी यही टाइमिंग रहेगा, 2-4 सेकंड ऐसे अभी चलेगा, हो सकता है मुझे इसी टाइम को ही रखना पड़े. या अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो एनी हाउ यू हैव टू मैनेज, बिकॉज फ्रॉम माई साइड आई डोंट हैव एनी, या फ्रॉम माई साइड, या मेरी साइड से कहीं पे कोई चॉइस नहीं बन पा रही, नहीं तो मैं आप लोगों को बिल्कुल उसी टाइम पे ही करता. आप लोग भी थोड़ा सा जल्दी फुर्सत कर. जी जी या या जी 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 नहीं आ जाएगी कोई बात. जी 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 नहीं, इट्स इट्स द ड्यूटी ऑफ अ टीचर, और टीचर का काम होता है, टीचर का काम होता है मिशनरीज का, मिशनरीज उसका सबसे पहला पर्पस यही होता है. टीचिंग फ्रेटर्निटी में हमेशा सर्विस की भावना होनी चाहिए. ये जरूर है कि पेट भरने के लिए, दाल रोटी के लिए आदमी को उस सब चीजों से जुड़ना पड़ता है, लेकिन उसकी पहली चीज यही है कि उसे ऑनेस्ट होना चाहिए अपनी ड्यूटी के प्रति. और अगर मैं अपनी ड्यूटी के प्रति ऑनेस्ट नहीं होऊंगा तो मैं अपने वर्क से जस्टिस नहीं कर पाऊंगा, तो इसलिए ये सबसे पहली ड्यूटी होगी. पूनम मैडम आवाज आपकी ब्लर करे, नॉट गेटिंग योर वॉइस प्रॉपरली. There is Neetu madam. Neetu madam, I just want to know your, because it's the second time you are get you are attending my class. Neetu madam, yeah, आपको चीजें क्लियर हुई कि कोई प्रॉब्लम थी? पहले का क्लास छूट गया है? नहीं कोई बात नहीं, मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर ली है. मैं 2 वीडियोस अभी जो है आपको, अभी का मतलब ये तो सुबह में सेंड कर पाएंगे. और आज सुबह में मैंने मोटिवेशनल लेक्चर दिया था, मेरी कोई क्लास नहीं हुई थी. कल का जो वीडियो है वो आपका शायद किस पर था, बैलेट पे था, वो अभी मैं पोस्ट नहीं कर पाया हूँ. अभी मैं तुरंत पोस्ट करने जा रहा हूँ बैलेट का, वो आपको मिल जाएगा. और मैं आपसे, आप लोगों से मैंने रिक्वेस्ट किया था कि प्लीज जब भी आप वीडियो देखिए तो आप उस पर कमेंट जरूर, आप कमेंट आपके हाथ में, मैं नहीं चाहता आप मेरी प्रशंसा में कमेंट करिए, लेकिन कमेंट आप जरूर ड्रॉप करिए. इफ यू सी एनी वीडियो, इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू कि प्लीज लीव कमेंट. या श्वेता जी, या अच्छा थैंक यू आपको इसके लिए कि कम से कम. जी जी तो ठीक है. नाउ आई थिंक यू गॉट द पॉइंट कि हाउ यू हैव टू टच द माइक टू म्यूट और अनम्यूट. नाउ यू गॉट इट. ओके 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 मनीष कुमार जी.
सर फिलिप सिडनी एंड फ्रांसिस बेकन, या हाँ विलियम शेक्सपियर, एडमंड स्पेंसर। ठीक है तो नहीं, क्रिस्टोफर मार्लो का तो आएगा, लेकिन जब आप एलिजाबेथन एज की बात करते हैं तो क्रिस्टोफर मार्लो एलिजाबेथन एज से पहले आ जाता है। वो यूनिवर्सिटी विट्स का हिस्सा है, वो यूनिवर्सिटी विट्स का हिस्सा है, उनका ज्यादातर काम एलिजाबेथन एज से पहले हो चुका था, तो उनको आपको जो रखना पड़ेगा वो एज ऑफ रिवाइवल में रखना पड़ेगा, जो 100 साल का। तभी तो कहा जाता है कि उन्होंने शेक्सपियर का रास्ता तैयार किया। तो शेक्सपियर का रास्ता किस एज में तैयार हो चुका था? एलिजाबेथ के समय तैयार हो चुका है। तो तैयार रास्ता रास्ता कब तैयार हो रहा है? एज ऑफ रिवाइवल में, जो 100 साल का, 1450 से 1550 की बात की गई। जी तो ठीक है, मैं सेशन को बाइंड अप कर रहा हूँ। वी विल मीट इन मॉर्निंग एंड होप या यू ऑल आर या गुड नाइट, यू ऑल आर सेफ, स्टे एट होम एंड बी सेफ एंड यूज मास्क व्हेनेवर यू आर आउटसाइड एट फ्रॉम योर होम।